सर्दी, खांसी, जुकाम, डॉक्टर नहीं, आपकी रसोई ही है सबसे बड़ी दवा। सर्दी, खांसी, जुकाम तीनों एक ही परिवार की बीमारियां हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं इनका इलाज आपके घर की रसोई में ही छुपा है। पहली दवा, अदरक गले की खराश और सर्दी में अदरक सबसे असरदार है। दूसरी, हल्दी दूध में डालिए और देखिए कैसे खांसी दूर भागेगी। तीसरी, चूना थोड़ी मात्रा में, गले के दर्द और बलगम को करता है साफ। चौथी, किशमिश गले को आराम देती है और शरीर को गर्म रखती है। तो अब डॉक्टर के पास भागने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपकी रसोई ही है आपकी दवा और आपका खाना ही आपका इलाज। ऐसे ही आयुर्वेदिक उपायों के लिए चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।